दोस्तों राधे राधे। आज हम आपके साथ एक चटनी की शेयर कर रहे हैं। इसमें भुने हुए मूंगफली के दाने डालेंगे, एक टमाटर हमने काटा था वो डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे, ये लहसुन डालेंगे और हरी धनिया डालेंगे। इसमें नमक डालेंगे और दही डालकर इसको महीन ग्राइंड कर लेंगे। ये चटनी खाने में बहुत अच्छी होती है, एक बार आप ज़रूर बनाइए ये चटनी और किसी भी चीज़ के साथ खाइए, कचौड़ी के साथ, पराठे के साथ या पूड़ी के साथ ये बहुत अच्छी लगती है। आप लोग एक बार ज़रूर बनाइए ये चटनी। ये देखिए हमारी चटनी बनकर तैयार है और हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर